नमस्कार, मैं पेन वाजपेयी अपने YouTube चैनल मैं पेन वाजपेयी पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। थंबनेल से देख के आपको पता चल गया होगा कि आज की इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। जी हां, आज हम बात करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2019 की फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में कि एसएससी सीएचएसएल 2019 की फाइनल जो आपकी कट ऑफ है वो कितनी जा सकती है और कट ऑफ कम जाएगी तो उसका रीज़न क्या है, वो सारे पॉइंट यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ। यहाँ पे जो हम एनालिसिस करेंगे वो प्रीवियस ईयर के बेसिस पे करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, तभी आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आने वाली हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी एस्पिरेंट से सिर्फ और सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूँ कि अगर आप टाइपिंग को क्वालिफाई करना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो फोकस है अपना वो हार्ड कॉपी कंटेंट पे डालिए। जितना आप कंटेंट को सामने रख के टाइपिंग करेंगे वही आपकी एक्यूरेसी को भी बढ़ाएगा, वही आपकी स्पीड को भी इंक्रीज़ करेगा। और जितने भी एस्पिरेंट, चाहे वो सीएचएसएल 2018 वाले जिन्होंने टाइपिंग को क्वालिफाई किया, चूँकि ऑनलाइन हुआ था 2018 में भी, तो उन सभी स्टूडेंट का यही कहना है कि हार्ड कॉपी कंटेंट जो है उसका 90% रोल है टाइपिंग को क्वालिफाई कराने में। क्योंकि अगर आपकी ऑफलाइन स्पीड अच्छी है तो ऑनलाइन में इतना ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं होगी। और मेरी आपको सलाह यही है कि आप अगर दिन में 3 घंटे टाइपिंग करते हैं तो 2 घंटे आप ऑफलाइन करिए और 1 घंटे आप ऑनलाइन करिए। उसके अलावा आप सभी जो स्टूडेंट हैं उनसे सिर्फ और सिर्फ मैं यही कहना चाहता हूं कि आप जो एसएससी सीएचएसएल और सीजीएल का जो प्रीवियस ईयर जो आपके पैसेज हैं वो आप ज़रूर टाइप कर लीजिए। जैसे जो सीएचएसएल में आपके अभी तक पैसेज आ चुके हैं और जो सीएचएसएल में आपके आ चुके हैं उनको आप ज़रूर टाइप करके जाइए। और आप लोगों की सुविधा के लिए मैंने एसएससी सीएचएसएल और सीजीएल के सारे पैसेज आरटीआई के थ्रू निकाल के उन्हें एक सिस्टमेटिकली उन्हें अरेंज कर दिया है। और उसके अलावा जो इम्पॉर्टेंट जो उस पर बेस्ड आपके पैसेज हो सकते हैं वो सारा इम्पॉर्टेंट कंटेंट आप लोगों के लिए बना दिया है। इस कंटेंट को लेने के बाद आपको इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये नहीं सोचना है कि न्यूज़पेपर से टाइप करें, बुक से टाइप करें, कहाँ से टाइप करें। सिर्फ आपको इसी कंटेंट को बार बार टाइप करना है। इससे आपको 110% बेनिफिट होगा। ये बेनिफिट आप जब एग्ज़ाम दे के आएँगे, जब टाइपिंग दे के आएँगे तो आप खुद बताएँगे। तो अगर आपको इस कंटेंट के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपको करना क्या है, 6307185699 इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करना है। आपको इसके रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। सबसे पहले मैं आपको 2016 का डाटा दिखाना चाहता हूं। आप लोग देख पा रहे होंगे 2016 का आपका टियर 1 का कट ऑफ है और फिर मैंने फाइनल कट ऑफ ले लिया। क्योंकि चूंकि हम यहाँ पे फाइनल कट ऑफ को एनालिसिस कर रहे हैं तो हमें ये देखना है कि टोटल टियर 1 से लेकर के फाइनल कट ऑफ में कितना वेरिएशन आया। तो 2016 की अगर बात करें तो यूआर की कट ऑफ 127.50 गई थी। अगर बात करें हम ओबीसी की तो 120 गई थी कट ऑफ, एसटी की बात करें तो 99 और एससी की बात करें तो 108 गई थी कट ऑफ। अगर फाइनल सिलेक्शन की बात करें तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि पीएसए की फाइनल कट ऑफ क्या गई थी, कोर्ट क्लर्क की फाइनल कट ऑफ क्या गई थी, एलडीसी की फाइनल कट ऑफ क्या गई थी। तो अगर हम मिनिमम कंपैरिजन करें यानी कि एलडीसी से अगर डिफरेंस देख लें कि फाइनल सिलेक्शन में कितना डिफरेंस आया, तो अगर हम यूआर की बात करें तो यूआर में ये डिफरेंस जो था वो कितने नंबर का था, 61 नंबर का है। कितने नंबर का है, 61 नंबर का डिफरेंस आया फाइनल सिलेक्शन में, टियर 1 से लेकर के फाइनल सिलेक्शन में। अगर ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में जो डिफरेंस है वो कितने नंबर का है, आपका 65.50 का है। अगर हम बात करें एससी की तो एससी में जो डिफरेंस है, एससी कैटेगरी में जो डिफरेंस है आपका वो कितने का है, एससी में जो डिफरेंस है वो 61 नंबर का है। और अगर बात करें एसटी की तो 51.50 का, यानी कि 60 नंबर से ऊपर सभी में डिफरेंस है आपका फाइनल सिलेक्शन में। ठीक है, यहाँ पे हम टियर 2 की बात नहीं कर रहे, हम फाइनल सिलेक्शन की बात कर रहे हैं। तो 2016 का डाटा आपने देख लिया। अब 2017 की बात कर लेते हैं। अब हम बात कर लेते हैं एसएससी सीएचएसएल 2017 की कि 2017 में टियर 1 से लेकर के फाइनल सिलेक्शन में कितना डिफरेंस आया। तो यूआर की अगर बात करें तो 143.50 यूआर की टियर 1 की कट ऑफ थी और फाइनल जो एलडीसी का सिलेक्शन हुआ वो 209.50 पे हुआ। तो टोटल डिफरेंस यहाँ पे देखें तो कितना रहा, 66 नंबर का। ओबीसी की अगर बात करें तो 139 नंबर आपकी टियर 1 की कट ऑफ गई थी और जो फाइनल सिलेक्शन हुआ एलडीसी में वो 207 नंबर पे हुआ ओबीसी कैटेगरी में। तो यहाँ पे डिफरेंस कितना है, 68 है। ठीक है,
एससी की बात करें तो 122 नंबर गई थी आपकी टीयर 1 की कट ऑफ और 193 पे फाइनल सिलेक्शन हुआ, यानी कि 71 नंबर का डिफरेंस यहाँ पर भी है। एसटी की बात करें तो 112 टीयर 1 की गई थी और फाइनल जो सिलेक्शन हुआ वो 180 पे हुआ, यानी कि 68 नंबर का डिफरेंस यहाँ पर है। तो यहाँ से आपको एक आइडिया लग रहा होगा कि औसतन कितने मार्क्स यहाँ पे इंक्रीज़ हो रहे हैं। आपका जो एवरेज है इसका वो 68 प्लस नंबर आपके इंक्रीज़ हो रहे हैं टीयर 1 से लेकर के फाइनल सिलेक्शन में। अब बात कर लेते हैं 2019 की फाइनल कट ऑफ के बारे में कि फाइनल कट ऑफ कितनी जाएगी और अगर कम जाएगी तो क्यों कम जाएगी, क्या रीज़न है कट ऑफ कम जाने के। 2018 का भी फाइनल रिजल्ट आपका नहीं आया है, जब फाइनल रिजल्ट आ जाएगा तो तस्वीर और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं 2019 की फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। सबसे पहले आप लोग देख पा रहे होंगे ये टीयर 1 का आपका कट ऑफ है। यूआर की जो कट ऑफ सबसे ज़्यादा सीएचएसएल के इतिहास में 2019 की ही कट ऑफ आपकी गई है, लेकिन फाइनल कट ऑफ इतना ज़्यादा उसमें आपको इंक्रीज नहीं देखने को मिलेगा। उसके क्या रीज़न अभी मैं आपको बताऊंगा। तो यूआर की अगर बात करें तो 159.52 गई कट ऑफ, एससी की बात करें तो 136.10, एसटी की बात करें तो 127, ओबीसी की बात करें तो 156, ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 149। टोटल जो कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं वो 44,856 हुए हैं, ठीक है। और मेरा जो अनुमान है और जो आरटीआई के थ्रू पता भी चला है उससे मैं कह सकता हूं कि 30 से 32 हज़ार जो कैंडिडेट हैं वो आपके पास होंगे और ये बच्चे जो हैं वो टाइपिंग देने वाले हैं। 30 से 32 हज़ार बच्चों को क्वालिफाई किया जाएगा और ये बच्चे जो हैं वो टाइपिंग देने वाले हैं। अब यहाँ पे चेंजेस क्या क्या हैं 2019 में और कौन कौन सी चीज़ें 2019 के फेवर में जाती हैं और किस वजह से यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि कट ऑफ आपकी जो फाइनल कट ऑफ है वो कम जाएगी। पहला रीज़न 2018 और 2019 की जो वैकेंसी है वो पैरेलल वे में चली, ठीक है। अब 2018 का जब टीयर 2 का इसका एग्ज़ाम कराया गया तो 2018 का फाइनल रिजल्ट नहीं आया था, तो इस वजह से जो 2018 में बच्चे क्वालिफाई थे उन्होंने 2019 का भी टीयर 2 एग्ज़ाम दिया, ठीक है। तो जाहिर सी बात है वो यहाँ पर भी क्वालिफाई होंगे, क्योंकि ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, जैसे अगर आपने एक बार मेंस दे दिया तो फिर क्या होता है जब आप एक बार एग्ज़ाम निकालते हैं तो फिर आपको पता चल जाता है कि एग्ज़ाम कैसे निकलता है। तो 80% चांसेस यही होते हैं कि आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर देंगे अगर आपने पहले एग्ज़ाम निकाला है। जैसे प्री अगर आपने एक बार निकाल दिया तो आपके प्री निकालने की जो प्रोबेबिलिटी है वो 80% बढ़ जाती है। तो 2018 के बच्चों ने टीयर 2 दिया तो जाहिर सी बात है कि उनका टीयर 2 में इतना कम मार्क्स नहीं आएगा और ठीक ठाक मार्क्स आएगा। जो यहाँ पे अगर अपना सिलेक्शन लेने का दावा रखता है तो यहाँ पर भी उसका सिलेक्शन होगा, वो भले 20% आपका एक्सेप्शन हो कि ना हो, बाकी अगर वो यहाँ पे है तो यहाँ पर भी होगा, ये बात डेट से हो रहा है, ठीक है। उसके अलावा तो ये तो फ़र्क पड़ेगा क्योंकि आपको पता है कि 30 सितंबर को आपका फाइनल रिजल्ट आ रहा है। तो फाइनल जब रिज़ल्ट आ जाएगा, जो मान लेते हैं 2018 में वही पोस्ट पा रहा है, 2019 में अगर उसे वही पोस्ट मिलेगी तो वो क्यों चाहेगा लेना, नहीं चाहेगा। और उसके अलावा मैं भी यहाँ पे कंपेन चलाऊँगा आप लोगों के लिए कि 2018 वाले जो बच्चे सेलेक्ट हो गए हैं वो टाइपिंग को स्किप करें। तो यहाँ पे ये जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं आपकी फाइनल कट ऑफ में। और आपको पता होगा कि आपकी जो वैकेंसी है उसमें 30 से 40% जो बच्चे हैं वो 2018 वाले हैं। वो ऐसे बच्चे हैं जो सिलेक्शन लेने की दावेदारी रखते हैं, जो वाकई में एक्चुअल कंपटीशन में है। तो सबसे पहला तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपका 2018 का फाइनल रिजल्ट। बात कर लेते हैं दूसरे पॉइंट की कि आपकी कट ऑफ कम क्यों जाएगी। देखिए, आपका जो टीयर 2 का इस बार एग्ज़ाम हुआ है उसमें आपका जो ऐसे आया है वो कॉमन टॉपिक पे है। जब कॉमन टॉपिक आता है तो वहाँ पे एवरेज मार्किंग होती है। आप 60 से 70% स्टूडेंट की, जो 30% स्टूडेंट हैं उनको ठीक ठाक मार्क्स मिलते हैं, वो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी होते हैं। जो अच्छा लिखेगा, जो एक्स्ट्रा अच्छा लिखेगा उसे तो अच्छे मार्क्स देने ही पड़ेंगे, ठीक है। लेकिन जो एवरेज मार्किंग है वो यहाँ पे एवरेज होती है, क्योंकि जैसे मान लेते हैं अगर करंट टॉपिक पे आपका ऐसे आता है तो वहाँ पे फैक्ट्स चेक किए जाते हैं कि आपने कितने फैक्ट लिखे, तो फैक्ट की वहाँ पे लड़ाई होती है। जब कॉमन टॉपिक आएगा तो अगर आप लिख के आए तो वो आपको फेल नहीं कर सकता। तो यहाँ पे टीयर 2 से ज़्यादा जो वैकेंसी है उसमें जो फ़र्क पड़ेगा वो टाइपिंग का पड़ेगा। इसी वजह से मैं आपसे कहता हूँ कि टाइपिंग पे पूरा जी जान से लग जाइए। और इतना मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपका जो टाइपिंग है रिज़ल्ट आने के बाद एसएससी आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम 1 महीने का टाइम देगी, इससे ज़्यादा आपको टाइम नहीं मिलेगा।
तो पूरा फोकस टाइपिंग पे डालिए। जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा हार्ड कॉपी कंटेंट को देख के टाइप करेंगे, वो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ उससे आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। ऑनलाइन सिर्फ आप एज ए प्रैक्टिस यूज़ करो कि आपने ऑफलाइन जितना इम्प्रूव किया, आप देखो ऑनलाइन में कितना आप इम्प्रूव कर पा रहे हैं। बस इस तरीके से ऑनलाइन को लो। बाकी ज़्यादा से ज़्यादा आप हार्ड कॉपी कंटेंट को देख के टाइप करो। और सबसे जो इम्पोर्टेंट आपके लिए रहेगा वो रहेगा प्रीवियस ईयर का जो कंटेंट है सारा, जो CHSL में अभी तक पैसेज पूछे गए हैं, जो CGL में अभी तक पैसेज आ चुके हैं, वो आप ज़रूर टाइप करो, क्योंकि उससे आपको एक आइडिया लगेगा। तो आपको इसके लिए कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए मैंने कंप्लीट CHSL और CGL के सारे प्रीवियस ईयर के जो पैसेज हैं वो RTI के तो निकाल के एक जगह पे आपको PDF के फॉर्म में प्रोवाइड करा दिए। तो अगर आपको इस कंटेंट के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आपको करना क्या है, 6307185699 इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, आपको इसके रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो बात कर रहे थे हम लोग कि दूसरा क्या फैक्टर है। दूसरा फैक्टर है आपका Tier 2 का कॉमन टॉपिक पूछना ऐसे में। तो यहाँ पे आपको ये तो पता है कि Tier 2 जो है वो आपके लिए इतना मुश्किल नहीं है, क्योंकि Tier 2 में लगभग सारे स्टूडेंट जो हैं जिन्होंने ठीक ठाक लिख के आए हैं वो पास हो रहे हैं। तो आपको जो फोकस करना है अपना वो टाइपिंग पे करना है। SSC CHSL 2019 की फाइनल कट ऑफ में ये दो जो पॉइंट है वो बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट करने वाले हैं। एक तो आपका 2018 का फाइनल रिजल्ट अनाउंस होना, और उसके अलावा जो ऐसे पूछा गया था वो कॉमन टॉपिक पे पूछा गया था। इसके वजह से भी आपका जो कट ऑफ है उसमें आपको डिक्रीजमेंट देखने को मिलेगा। फाइनल जो कट ऑफ है वो इतना ज़्यादा हाई नहीं जाएगा। अभी अब जब कट ऑफ आपका आएगा, जब रिज़ल्ट आएगा तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पे अगर हम प्रेडिक्शन की बात करें कि कट ऑफ कितना क्या फाइनल में रह सकता है, तो आपने 2016 का भी देख लिया, 2017 का भी देख लिया। अगर हम फाइनल कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पे मैं 55 नंबर यहाँ पे इंक्रीज़ करना चाहता हूँ। ठीक है, आपको मिनिमम इतने नंबर तो इंक्रीज़ करने ही पड़ेंगे, इससे मैक्सिमम मतलब इससे नीचे आपका काम नहीं चलेगा। तो अगर हम 55 नंबर यहाँ पे इंक्रीज़ कर दें तो ये मान के चलिए कि 214 प्लस नंबर, 214 से प्लस नंबर जब आपके होंगे तो आप कहीं ना कहीं फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे ले लेंगे। वही आपकी जो कट ऑफ है वो 220 या 219, 218 इसी के आसपास आपकी रह सकती है। अगर हम SC की बात करें तो SC में 60 नंबर आप इंक्रीज़ कर लो। यहाँ पे जो कट ऑफ है, फाइनल जो कट ऑफ है वो 196, इतने अगर आपके मार्क्स आ जाते हैं तो आप फाइनली सेलेक्ट हो जाएंगे। अगर ST की बात करें तो यहाँ पे 60 नंबर आप इंक्रीज़ कर लो, 187 नंबर पे यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन आपका हो जाएगा। अगर OBC की बात करें तो 55 नंबर यहाँ पे आप ऐड कर लो, 211 प्लस नंबर अगर आप लाओगे तो फाइनल सिलेक्शन आपका हो जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें एक कैटेगरी कौन सी बची, EWS की अगर हम बात करें, EWS की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप 55 नंबर और ऐड कर लो। तो 55 नंबर अगर आप ऐड करोगे तो 9, 5, 14, यानी कि हम कह सकते हैं कि आपका 205 प्लस नंबर अगर आपका है, मतलब EWS में 205 प्लस नंबर अगर आपके आएंगे तो आप यहाँ पे सिलेक्शन ले लेंगे, क्योंकि EWS वालों को बेनिफिट मिलेगा। ये मैंने आपको एक प्रेडिक्शन बताया। अभी जब 2018 का फाइनल रिज़ल्ट अनाउंस हो जाएगा तो चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। फ़िलहाल मैं फिर से रिकैप कर देना चाहता हूँ, यहाँ पे आपके जो मार्क्स हैं वो 214 प्लस ही होने चाहिए, तभी आप फाइनली सिलेक्शन ले पाएंगे। यहाँ पे आपके जो मार्क्स हैं वो ये मान के चलिए 190 प्लस होंगे, तभी आप फाइनल सिलेक्शन ले पाएंगे। यहाँ पे आपके जो मार्क्स हैं वो 185 प्लस होंगे, तभी आप फाइनल सिलेक्शन ले पाएंगे। और OBC की अगर बात करें तो यहाँ पे अगर आपके मार्क्स 211-12 प्लस होंगे तभी आप सिलेक्शन ले पाएंगे। EWS की बात करें तो यहाँ पे आपके मार्क्स 205 प्लस होंगे तभी आप फाइनल सिलेक्शन ले पाएंगे। इतना या इसके आसपास आपका कट ऑफ रह सकता है। तो उम्मीद है आपने अगर वीडियो को अंत तक देखा होगा तो जो भी बातें मैंने आपके साथ डिस्कस की वो आपको बेहतर तरीके से समझ में आई होंगी। तो सभी स्टूडेंट से यही मेरी राय है कि जो पूरा फोकस है वो अपना टाइपिंग पे डाल दीजिए, क्योंकि टाइपिंग इस बार बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। आपका जो फाइनल सिलेक्शन है यही करा भी सकता है, यही आपका फाइनल सिलेक्शन रोक भी सकता है।
तो इस टाइम पे टाइपिंग अपनी इस तरीके से प्रिपेयर कर लीजिए कि चाहे आपका किसी भी लेवल का टाइपिंग आए, आप 100% टाइपिंग को क्वालिफाई कर लें। और मिनिमम आपको मेरी सलाह है कि 40 प्लस आप स्पीड अपनी बना के जाइए, क्योंकि ऐसा मैं इस वजह से कह रहा हूँ, चाहे जितना भी प्रेशर होगा आप चीज़ों को मैनेज कर लेंगे और टाइपिंग को क्वालिफाई कर लेंगे। और ज़्यादा जो फोकस है वो हार्ड कॉपी कंटेंट पे डालिए। ऑनलाइन को एज ए आप गेम यूज़ करिए कि आपने ऑफलाइन में जितना सीखा ऑनलाइन में उससे आप कितना इम्प्रूव कर पा रहे हैं और कितना आपका स्पीड मेंटेन हो रहा है। और ज़्यादा फोकस हार्ड कॉपी कंटेंट पे डालिए। प्रीवियस ईयर जो कंटेंट है उसको ज़रूर टाइप कर लीजिए। तो आप सभी की सहूलियत के लिए मैंने सारे जो प्रीवियस ईयर के पैसेज हैं CHSL और CGL के, वो एक जगह आपके लिए मैंने कंपाइल कर दिए। तो आपको करना क्या है, अगर आपको इस कंटेंट के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो 6307185699 इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, आपको इसके रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी।